मुल्क भर में मौसम गर्म रहेगा, बाज़ मकामात पर बारिश का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद और खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर अजला में मौसम शदीद गर्म रहने का इम्कान जाहिर किया गया है, जबकि सवात, चित्राल, कोहिस्तान, महमदकुरम और खैबर में चंद मकामात पर बारिश की तवक्का है। इसके अलावा पंजाब और सिंध के बेशतर अजला में भी शदीद गर्मी पड़ेगी। बलूचिस्तान के बाज़ इलाकों में तेज़ गर्द आलूद हवाएं चलने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक ईद उल अज़हा की तातीलात के दौरान मुल्क शदीद गर्मी की लपेट में रहेगा। 12 जून तक बालाई इलाकों में दर्जा हरारत मामूल से 7 डिग्री ज्यादा रहेगा।